गुड मॉर्निंग, सॉरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. एम ऑडिबल? यस सर, ऑडिबल. ओके, टुडे वी स्टार्ट आवर न्यू यूनिट एंड इट्स अ ओके. बिफोर स्टार्ट, टेल मी व्हाट इज रिटेल बैंकिंग? एनीवन, एनी आइडिया? कम ऑन, don't keep quiet. What do it mean about retail banking? Process, idea? Yes, no idea? So simple. Yes or no? What is retail banking? Bola kaitri? Yes, what is retail? तो बताओ क्या होता है रिटेल बैंकिंग? वॉइस इज ब्रेकिंग. इट्स ब्रेकिंग. ऑडिबल? यस. Now am I audible to all of you? Yes, ma'am. Yes? Yes, everyone? Ma'am. Now am I audible? Yes, ma'am. Okay. So let me start. What is retail banking? And before that, what we have seen? These all content, right? Overview, objectives, product, service, what it is actual, what is product. आप सोचेंगे बैंक में भी प्रोडक्ट होते हैं? यस ऑफकोर्स होते हैं. ऑपरेटिव अकाउंट क्या होता है? नॉन ऑपरेटिव अकाउंट क्या होता है? मिसलेनियस सर्विस व्हाट इट इज? इंस्ट्रूमेंट ऑफ ऑपरेटिव अकाउंट, टाइप्स ऑफ ऑपरेटिव अकाउंट, सेविंग अकाउंट डेफिनेशन, फैसिलिटीज, टाइप्स ऑफ फ्लेक्सी डिपॉजिट, करंट अकाउंट, advances, types of deposit, cycle of non-operative account, types of loan, cycle of loan, and miscellaneous services we have studied here. Next, retail bank denotes catering to the requirement of retail customers, visualize individual, professional, self-employed, etc. Right? So catering to the requirement of retail customers. Retail means जैसे मार्केटिंग में रिटेल वर्ड होता है, होलसेल वर्ड होता है ना, वैसे बैंकिंग में भी है रिटेल. हेलो, सो रिटेल हैज ट्रांसफॉर्मड ओवर पास्ट टू डिकेड्स विद रिस्पेक्ट टू बिजनेस फोकस, ओनली फोकस ऑन बिजनेस एंड इट्स वर्किंग पास्ट टू डिकेड्स राइट. So delivery channel emphasis and the overall approach to the banking business. That's why bank's approach is important. So today, given the greater stress being placed on mass customization, so banks are increasingly relying on technology to provide customized solutions to consumers. Yes, that is true.
technology increasingly day by day, and that's why bank helps to people and train the people to use bank product, use bank facility to other consumers, not only consumers, everyone, right? Now, what is the objective of retail banking? The objective of the retail bank is to provide its target market customers. What it is? It's provide market customers for financial products and the banking services. So, it's giving the customer a one-stop window for all his or her banking requirements, right? As per their requirements, they provide their services. If I have, I earn daily 500, so I want to invest 100 daily basis, right? So whatever I require, bank provided me, right? So that is retail banking. Now the products are backed by world-class service and delivered to the customers through the growing branch network and as well as through alternative delivery channels like ATMs, phone banking, net banking, mobile banking, N number of app, Google Pay, Geo Pay, whatever, right? So technology increased day by day. When mobile phone comes, that time no payment option available. Now, everywhere, in your WhatsApp payment option available, in your Facebook payment option available, N number of people, means abhi aapko form bhanne ki zarurat nahi hai, approval lene ki zarurat nahi hai. If the person registered number save in your mobile, then automatically you transfer any amount to others' account, right? So it's a very easy bank system. So this is the objective of bank, that provides services to customer, train the customer, and whatever the customer demands, bank fulfill the same. Now, products and service offer. What banks offer to you? First, it's an operative account, then non-operative accounts, and miscellaneous services. Okay, so here three products offered by bank, right? So that is operative accounts, non-operative accounts, miscellaneous services accounts, right? Now next, operating account, what it is? The main services offered in these sectors are, first, operating account, what comes in? It's a saving account. I think in your group, in the third same, someone is making project of retail banking. I don't know her name. Pradnya, I don't know. Yes. Someone is making the... Chirur mein kon rehta hai aap mein se? Yes. Over. So, उन्होंने बनाया था आपका ऐसा उनका ऐसा भी प्रोजेक्ट. So director sir asked her what is retail bank, but she doesn't know what it is exactly, right? So it's a very simple. So the operating account comes, saving account, flexi deposits, auto sweep, reserve sweeps, current account, and loans and advances accounts. Means operating accounts में बैंक आपको इतनी सारी सर्विसेस प्रोवाइड कर सकती है. तो सेविंग अकाउंट ओपन करेंगे, फ्लेक्सी डिपॉजिट है, डिपॉजिट में भी एन नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटीज है, मीन्स वहां पे भी स्कीम है, राइट? देन ऑटो स्वीप ऑटोमेटिक करना है, रिजर्व स्वीप आपको डिपॉजिट करना है, आपको करना है, आपको आरडी निकालना है, रिजर्व डिपॉजिट जिसे बोल रहे हो, current account advances. So instrument of operative accounts, if you open operating account to bank, what instruments you require,
their checks, demand draft, managers and cash. Checks, demand draft, check means approval of manager in that check, right? And cash. So that system they provided or that required for the bank. Now saving account. Saving account, it is a minimum quarterly balance needs to be maintained in this type of account. The minimum balance criteria offers from bank to bank, right? So if you want to open an saving account in any bank, that means you have maintained closing balance at the quarter basis or month end at least, right? So non-maintenance of minimum balance in the account attract a quarterly fee, which again is determined by the bank and varies for each bank. If you don't maintain the balance, right, at the end of the month in your bank, that means you need to pay charges, whatever. So always maintain a balance 500, 100, 200, whatever in your bank, right? Especially at the end of the month or end of the quarter. Next, facilities offered saving account. So debit cum ATM card, auto invest account, internet banking, phone banking, anywhere banking, standing instructions and doorstep service. So any facilities offered through savings accounts. If you have a saving account in any bank, that means you are doing any transactions wherever you are. Means if you have a balance in your saving account, that means debit cum ATM, you have to use ATM card. Auto investment account, right? Then internet banking, you have to use phone banking, you have to use anywhere banking, you have to use standing instructions. Whatever, wherever you go, you just follow the standard instructions. Means like that, if you get OTP, so that time bank send you notification, don't share your OTP to any other bank, never ask OTPs and so. So whatever the standard instructions you follow, and doorstep service, if you require, if you have any problem, then you call whatever the call center number of bank, right? And they will get doorstep service also. Ghar ghar ki bank, hai na, aisa nikla tha beech mein. But this system is provided in a village area, right? Now flexi deposit, what it is? There are two types. In a saving account, the amount held over and above the prescribed minimum balance would be automatically put in a term deposit, earning higher return for customer. And this is term auto sweep, automatic sweep, right? ATM पे जाते हैं तो आपको एक मशीन दिखती है ना वहां पे, जहाँ पे क्या होता है कैश सेविंग का भी मशीन होता है. आप उसमें कैश डिपॉजिट कर दो, ऑटोमेटिक आपके अकाउंट में चली, ऑटोमेटिक नहीं जाती, आपको अकाउंट नंबर डालना होता है. सो इंस्टेंटली वहां पे डिपॉजिट हो जाती है, आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं है, स्टैंड इन मतलब क्यू में स्टैंड होने की भी जरूरत नहीं है, राइट? सो दैट इज द फ्लेक्सी डिपॉजिट. फ्लेक्सी हो गया अभी डिपॉजिट भी. आपने एक अकाउंट से ट्रांसफर करना है, ट्रांसफर मार दो, आपका हो जाएगा. किसी को पैसे भेजना है, ट्रांसफर कर दो, इजिली हो जाएगा. So in a saving account, the amount held over and above the prescribed minimum balance would be automatically put in a term deposit, earnings higher return for customer, and this is term auto sweep. Now, next, auto sweep. What it is? If a hold an ex saving account with bank, for example ABC, where the minimum balance is ₹5,000, and if A has a balance of ₹6,000, so in his account the remaining 1000 balance, simple, so will be automatically put in a term deposit, right? So one, whatever it is, they will call term deposit, right? Na, if yes, am I audible to all of you? Samajh mein aa raha hai na? Bahut simple hai ye subject. Yes, yes. So next, it is reserve sweep. What is reserve sweep? So whenever the customer issue a check, means ये आपका scoring subject है, आप अच्छे से पढ़िए इसमें, आप अगर आपने अच्छे सा study किया तो इसमें आपके score अच्छे आएंगे. So reserve sweep, what it is? Wherever the customer issues a check
which brings down his savings account balance below the prescribed limit, the shortfall amount will be automatically taken from the term deposit and this is called the reserve sweep, है ना? Automatically हम लोग एक के अकाउंट में से दूसरे के अकाउंट में बैलेंस ट्रांसफर कर सकते हैं. व्हाट अगर मुझे शॉर्ट जा रहा है ना? सो वेन एवर द कस्टमर इश्यू अ चेक, चेक नहीं है, विच ब्रिंग्स डाउन हिज सेविंग अकाउंट बैलेंस बिलो द प्रिस्क्राइब लिमिट द शॉर्टफॉल अमाउंट विल बी ऑटोमेटिकली टेकन फ्रॉम द टर्म डिपॉजिट. वो टर्म डिपॉजिट में से आपके अकाउंट मतलब वो आप यूज कर सकते हैं, राइट? सो दिस इज कॉल्ड रिजर्व स्वीप. मतलब बैंक में जो बैलेंस रहता है ना उसे टर्म डिपॉजिट बोलते हैं. जैसे अभी एग्जाम्पल दिया 5000 है के अकाउंट में 6000 है, तो 1000 जो रहेगा वो आपका टर्म, लेकिन वो आप कभी भी यूज कर सकते हैं. आपको पता है आपके अकाउंट में बैलेंस रहा तो आप कभी भी यूज कर सकते हो, क्योंकि बैंक को राइट नहीं है ना कहीं पे भी इन्वेस्ट करने का. आप जब तक खुद होके नहीं करोगे तब तक बैंक आपके पैसों को हाथ भी नहीं लगाएगी. ट्रस्ट खत्म हो जाएगा फिर बैंक से, अगर बैंक आपके अकाउंट में से पैसा यूज करने लगे तो, राइट? सो कंसिडरिंग द प्रीवियस एग्जाम्पल ऑफ ए वेयर रुपीज 1000 फ्रॉम दिस हिज अकाउंट इज हेल्ड एज अ टर्म डिपॉजिट. सो इफ ए हैज इश्यूड अ चेक ऑफ रुपीज 1000 when this check debits his account his balance reduced to rupees 4000 so which is below the minimum limit of rupees 5000 so in such a case rupees 1000 which was held in term deposit gets adjusted to saving account to bring back the saving account minimum balance rupees 5000 and matlab jo bahut sari banks hoti hai to unke terms and conditions hote hai ki nahi aapko itna account balance maintain karna padega तभी आप बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर सकते, है ना? बट ऐसा कुछ नहीं होता है, आप कर सकते हो. मतलब वो सैलरी अकाउंट अगर आप ओपन कर लेते हो ना या स्टूडेंट के नाम से, तो वहां पे बहुत कम पैसा लगता है. और अभी तो जो भी पंजाब नेशनल वगैरह बैंक है, नेशनलाइज बैंक है, वहां पे भी आपको सारे डॉक्यूमेंट्स अगर वो स्कीम में निकालते हो तो वहां पे भी आपको अकाउंट में पैसे कम लगते हैं. Next, flexi deposit. What it is? The flexi deposit of a customer is held in units of 1000 or so as prescribed by the bank. In case of need, the customer can withdraw part amount of deposit without closing the deposit. Got it? So they, without closing the deposit, they use the part amount of deposit. So in case of foreclosure, right? जब आप अपना foreclosure करते हुए account close करते हो, so that time the deposit would earn interest at rates applicable for the period run without any penalty, right? So without any penalty आप deposit कर सकते हो. मतलब इंटरेस्ट ऑन, अगर आपका अकाउंट में बैलेंस मेंटेन रहेगा तो आपको पेनल्टी लगने ही लेनी है, आपको अपोजिट उसके आपको इंटरेस्ट मिलेगा, है ना? तो पेनल्टी नहीं लगेगी उसमें. नाउ इफ ए होल्ड्स अ डिपॉजिट ऑफ रुपीज 10,000 विथ बैंक ए बी सी ब्रोकन इंटू यूनिट्स ऑफ 1000 फॉर अ पीरियड ऑफ 6 months. So increase he withdrawals rupees 700 after 3 months. Barabar hai? If A holds a deposit of rupees 10,000 with bank ABC and broken into units of 1,000 for a period of 6 months, so increase he withdraw rupees 700 after 3 months. Matlab usme interest milega usko. So he will earn interest rupees 1,000. For 3 months, and when he withdraw rupees 700 from his account, the deposit is broken. That 1000 is moved to saving account. The remaining 9000 will earn interest for the remaining time period. Got it? Actually, bank के बहुत सारे process ना लोगों को पता ही नहीं है. वो सिर्फ इतना बोलते नहीं bank पैसा कटती कटती नहीं नहीं. But ये भी देखिए कि bank में अगर आपका deposit रहता है, भले ही वो आपको बैंक ऐसी इंस्टीट्यूशन या फिर ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है वो जो कभी लोगों को पैसे से पैसा नहीं ये करती है, इतनी नहीं है, तो बल्कि आपके जितना ज्यादा डिपॉजिट रहेगा उतना ज्यादा उसमें इंटरेस्ट देती है, राइट? वॉट एवर, घर में अगर पैसे रखोगे तो इंटरेस्ट मिलने से रहा, है ना? इससे अच्छा बैंक में रखिए.
Now next, current account. What is current account? So what is current account means a running account supporting unlimited withdrawals and deposits. So current account is meant for convenience and not to save money. है ना, इट्स अ कन्वीनियंट अकाउंट, करंट अकाउंट, और इसमें सेव नहीं होता है, इट्स ओपन बिजनेसमैन बिकॉज वॉट एवर द मनी डिपॉजिटेड एंड इफ यू रिक्वायर्ड सम पेमेंट, सम बिल पेमेंट, सो दैट टाइम करंट अकाउंट यू हैव टू ओपन योर करंट अकाउंट, राइट, बिकॉज वो बिजनेस का और सेविंग का पैसा एक जगह नहीं होना चाहिए, इसलिए करंट अकाउंट हम लोग ओपन करते हैं, ताकि करंट अकाउंट पे आपको बिजनेसमैन को लोन भी तो सीसी पे मिलता है ना, है ना, दैट इज. सो करंट अकाउंट इज मेंट फॉर कन्वीनियंट एंड नॉट टू बी सेव मनी, तो इस पे आपको इंटरेस्ट नहीं मिलता है. नाउ फैसिलिटीज ऑफर्ड फॉर करंट अकाउंट, व्हाट फैसिलिटी ऑफर्ड बाय बैंक इन करंट अकाउंट, दैट इज अनलिमिटेड विड्रॉवल एंड डिपॉजिट्स, राइट, कितना भी विड्रॉ करिए, कितना भी डिपॉजिट करिए, दैट इज द वन नंबर ऑफ फैसिलिटी टू प्रोवाइड बाय बैंक टू कस्टमर्स. अनलिमिटेड चेकबुक, राइट, नॉट अनलिमिटेड, दे हैव अ लिमिटेड, दे इश्यू ओनली 50 और 25 चेकबुक, बट इफ यू हैव एन करंट अकाउंट दे इश्यू अनलिमिटेड. नाउ सो करंट अकाउंट का ही बोल रहे हैं हम लोग, यस राइट. सो डिमांड ड्राफ्ट एंड पे ऑर्डर्स, इफ यू हैव एन करंट अकाउंट यू मे प्रिपेयर डिमांड ड्राफ्ट एंड पे ऑर्डर्स, अभी तो डायरेक्ट ट्रांसफर हो जाता है. सो कलेक्शन ऑफ फंड ट्रांसफर, है ना, फंड ट्रांसफर करना है, अभी तो मोबाइल से ही सब लोग करते हैं. कलेक्शन ऑफ चेक्स, ड्राफ्ट, लेकिन कैसे कुछ ऐसे कंपनीज है, सम कंपनीज आर देयर दोज हु दोज हु सबमिटेड चेक्स, राइट, अगर बड़ा हो तो चेक लगता ही है, बड़ा अमाउंट हो तो. So, statement, advices, daily statements by email, right? So, that is required for, that is the facility of bank to provide their customers. So, email में आपके statement आ जाते हैं, आपको, आप अपना, अगर आपके online view के account है, तो आप वो देख सकते हो, तो बहुत सारी facilities bank में आ गई है, multiple, excuse me, मल्टीप्लिसिटी चेक्स पेमेंट फैसिलिटी, वॉट इट इज की चेक अगर आपके पास नहीं है तो अदर ऑप्शन है आपको पेमेंट करने के लिए, राइट, एनी वेयर बैंकिंग फैसिलिटी. सो एनी वेयर बैंकिंग फैसिलिटी इज लाइक दैट कि आप कहीं पे भी बैंक जाके, मतलब कहीं पे भी हो तो आप बैंक यूज कर सकते हो, आपकी आपको बैंकिंग की फैसिलिटी यूज. अभी जैसे ATMs है, आप कोई भी ATM से पैसा विड्रॉ कर सकते हो, है ना, कहीं पे भी हो आप कोई भी ATM में जाके पैसा विड्रॉ कर सकते हो, कहीं पे भी हो आप फोन पे के थ्रू कहीं पे भी पैसा भेज सकते हो, राइट. सो सभी जगह अभी बैंकिंग फैसिलिटी हो गई. डोर स्टेप बैंकिंग, पिकअप एंड डिलीवरी ऑफ करेंसी, अगर डोर स्टेप बैंकिंग चाहिए तो आप के घर आएंगे, आपके यहाँ से पैसे लेके जाएंगे, क्योंकि राइट आपको फैसिलिटी देंगी वो. मोबाइल बैंकिंग भी अवेलेबल है, घर घर में बैंकिंग हो गया है, तो आप घर बैठे सारे ट्रांजैक्शंस कर सकते हो. स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस में क्या आता है, स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन कैन बी गिवन द बैंक फॉर ट्रांसफर रेमिटेंस ऑफ फंड्स फ्रॉम वन अकाउंट टू अदर अकाउंट्स मेंटेन इन द सेम ब्रांच, एनी अदर ब्रांच ऑफ द बैंक और एनी अदर बैंक और एनी थर्ड पार्टी, राइट. सो अगर आपको किसी को भी, मैंने बोला था जब कि किसी को भी अगर फंड ट्रांसफर करना है या किसी के भी अकाउंट में रेमिटेंस करना है, सो यू शुड मेंटेन बैलेंस फर्स्ट एंड इन्फॉर्म देन कि यस आई विल ट्रांसफर द मनी एंड डोंट शेयर योर डिटेल्स टू अदर्स, अगर आपको कॉल आता है किसी का तो. नेक्स्ट, एडवांसेस. An advance is a credit facility provided by the bank to its customers. So, if it differs from loan in the sense that loans may be granted for longer period. What? That loans may be granted for longer period. मतलब long period तक वो क्या होता है? Grant होता है, आपको sanction होता है if you have an account in the bank. Now,
the loan, that loans may be granted for longer period, but advances are normally granted for a short period of time. Advance loan chahiye to short period time hi milega. Now further, the purpose of granting advances is to meet the day to day requirements of business. Yes, advances to lagte hai kisi ka payment karna hai, bank ke hi paas jayega na banda ki yaar abhi mere paas nahi hai, abhi aap de do, main aapko baad mein deta hu, hai na. लेकिन उसको जैसे किसी का ECS वगैरह हो, लगना हो, तो बैंक को आप फोन कर दो कि सर आज ये ECS लगने वाला है, आप उसे रिटर्न मत जाने दीजिए, मैं अरेंज करता हूँ. सो दैट हेल्प्स टू बैंक. नाउ द रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज ऑन एडवांस वेरीज फ्रॉम बैंक टू बैंक. इंटरेस्ट चार्ज ओनली ऑन द अमाउंट विथड्रॉ एंड नॉट ऑन द सैंक्शन अमाउंट. राइट, जो इंटरेस्ट है आपको जो लोन सैंक्शन हुआ है उस पर नहीं लगता है, जितना अमाउंट आपने विथड्रॉ किया उस पे आपको इंटरेस्ट पे करना होता है. इज द फैसिलिटी ऑफ बैंक. नाउ बैंक हैज अ वेरी वाइड बुकेट ऑफ टाइप्स ऑफ क्रेडिट फैसिलिटी. यस, सो विच कैन बी टेलर मेड टू सूट कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स. सो इन अ नटशेल द बैंक ऑफर्स. यस, सो जैसा चाहिए आपको बैंक वैसा करके देती है, जो भी अमाउंट है उसमें आपको. नाउ एडवांसेस में कितने टाइप्स है, दैट इज कैश क्रेडिट. सॉरी, कैश क्रेडिट, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी एंड डिस्काउंटिंग ऑफ बिल्स. कैश क्रेडिट व्हाट इट इज, सो कैश क्रेडिट इज एन अरेंजमेंट वेयर बाय द बैंक अलाउज द बोरोवर टू ड्रॉ अमाउंट अप टू स्पेसिफाइड लिमिट. जितना लिमिट है उतना ही आप विथड्रॉ कर सकते हो. द अमाउंट इज क्रेडिटेड टू द अकाउंट ऑफ कस्टमर. द कस्टमर कैन विथड्रॉ हिज अमाउंट एज एंड व्हेन ही रिक्वायर्स. व्हेन यू रिक्वायर द अमाउंट यू विल विथड्रॉ द सेम. व्हेन यू फील लाइक दैट कि यस आई वांट नीड अ मनी, दैट टाइम आई विथड्रॉ. मतलब दिन में आप कितने भी ट्रांजेक्शन, और अभी तो फोन पे से आप करते ही हो, नो इश्यू. राइट, सो इंटरेस्ट इज चार्ज ऑन अमाउंट एक्चुअली विड्रॉ. जितना विड्रॉ किया है उसी पे आपको इंटरेस्ट लगता है. नाउ कैश क्रेडिट इज ग्रांटेड एज पर टर्म्स एंड कंडीशंस, सो एग्रीड विद द कस्टमर. जो जिसके जो रूल्स एंड टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उसे वी नीड टू फॉलो इट. सो you will get the benefit of that. Right, so overdraft is also overdraft hi hai, aur jitne diya hai us pe aapko dena hai. So granted by bank, a customer who has a current account with the bank is allowed to withdraw more than the amount of credit balance in his account, and it is a temporary arrangement. Right, OD, overdraft aapko aap de sakte hai, aur it's a temporary. क्या है ये, टेम्पररी फैसिलिटी है. राइट, सो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी विद अ स्पेसिफाइड लिमिट मे बी अलाउड आइदर ऑन द सिक्योरिटी ऑफ एसेट्स और अ पर्सनल सिक्योरिटी. या तो आपके अकाउंट में पैसा होना चाहिए या फिर कुछ अमाउंट या फिर कुछ सिक्योरिटी आपको देनी होगी. जितने का आपको ओडी चाहिए है ना, उतना आपको ओडी बैंक प्रोवाइड करती है, या फिर बोथ, या तो अकाउंट में बैलेंस भी हो या फिर आपको एसेट पे क्रेडिट पे रखना पड़े. यस, आई एम ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू. नाउ डिस्काउंट ऑफ बिल्स व्हाट इट इज. एलसी, बैंक गारंटी, ऐसे अगर चीजें आपको डिस्काउंट करानी है. डिस्काउंट करानी है मतलब जैसे कि मान लीजिए मैंने उसको 90 डेज का लेटर ऑफ क्रेडिट दिया था, लेकिन उसने मुझे पहले ही दे दिया, सारा काम मेरा पहले ही हो गया, तो मुझे आज ही डिस्काउंट करना है मेरा बिल्स, है ना. मतलब पूरे पैसे उसको देने हैं. मैंने उसको टर्म्स एंड कंडीशन में लिखा था कि मैं भाई 90 डेज में दूंगा या 60 डेज में दूंगा, बट मुझे ऑर्डर मिला कि नहीं इसका फुल एंड फाइनल करना है, तो मैं बैंक में फोन करूंगी और उनको बोलूंगी कि सर ये डॉक्यूमेंट्स है इसके ओरिजिनल और आपको इसको बिल डिस्काउंट करना है. राइट, डिस्काउंट का जो भी कमीशन है बैंक उससे भी लेंगी और मुझसे भी लेंगी और उस बिल को डिस्काउंट करके देगी. सो व्हाट इट इज,
Bank provides short-term finance by discount bill. So that is making payment of the amount before the due date of the bills after deducting a certain rate of discount. है ना, अगर पहले करेंगे तो बैंक हमको डिस्काउंट देती है, लेकिन अगर हम लोग हमारे पैसे अगर बैंक से निकालने जाए, फॉर एग्जाम्पल एफडी है या फिर कुछ है, तो वहां पे बैंक बोलती है तुम्हारे पैसे कटेंगे है ना। बट अगर कुछ ये ठीक है, ये करंट अकाउंट का है तो ऐसे भी है, मतलब डिस्काउंटिंग करना है, पहले पैसे नहीं निकाल सकते, लेकिन किसी को पेमेंट करना है तो पहले आप कर सकते। आपने कभी देखा इलेक्ट्रिक का बिल आपको आता है तो उसमें लिख के आता है आपको 3 डेट, इफ यू पे दिस डेट आपको 10 रुपए कम लगेंगे, लेकिन अगर आप इसके बाद करते हो तो आपको 10 रुपए ज्यादा लगेंगे, है ना। मतलब ड्यू डेट, इफ यू पे बिफोर ड्यू डेट 10 रुपए डिस्काउंट, राइट। एंड इफ यू, उन्होंने 10 रुपीज का सबको देख ही रखा है कि बिफोर ड्यू डेट अगर पे करेंगे तो 10 रुपए कम भरने पड़ेंगे, और अगर उसके बाद किया तो आपको ज्यादा भरने पड़ेंगे। सही है कि नहीं, भरते हो कि नहीं आप लोग इलेक्ट्रिक बिल? अगर आपने डिपॉजिट की अमाउंट लीजिए और आपने बोला कि मैडम इमरजेंसी है मुझे विड्रॉवल करना है, तो बोलेंगे नहीं आपके पैसे कटेंगे फिक्स डिपॉजिट, क्योंकि उसमें टर्म्स है आपका 6 मंथ या 1 साल के बाद ही आप निकाल सकते हो, है ना। बैंक कभी नहीं बोलेंगे आपको कि नहीं यार हम लोग छोड़ के जा रहे हैं तो हमको सबके पैसे देने तो आके लेके जाओ, ऐसा बोलेगी क्या बैंक? कभी नहीं बोलेगी, डिस्काउंट नहीं देगी। बट अगर हमारा ही पैसा हमें निकालना है इमरजेंसी में तो हमें वो डिडक्ट करके, हाँ ऑन टाइम पे अगर हम निकालते हो ड्यू डेट में तो नहीं कटेगा, लेकिन बिफोर निकालते हो तो डिडक्ट होगा। सो द पार्टी गेट्स द फंड्स विदाउट वेटिंग फॉर द डेट ऑफ मैच्योरिटी ऑफ द बिल, है ना। तो जो भी पार्टी है उसे, उसको मैच्योरिटी डेट का इंतजार करने की जरूरत नहीं है, उसे तुरंत उसके बिल का पेमेंट मिल जाता है। इन केस एनी बिल इज डिसऑनर्ड ऑन द ड्यू डेट द बैंक कैन रिकवर द अमाउंट फ्रॉम द कस्टमर। और उस दिन अगर उसके अकाउंट में पैसा नहीं रहा, उसने कल मुझे बताया कि भाई कल ये पेमेंट करना है 3 लाख का, डिस्काउंट करना है इस एलसी को, और अगर उस दिन कल के दिन में अकाउंट में पैसा नहीं है तो क्या होगा? कमिटमेंट, फॉल्स कमिटमेंट, और बैंक क्या करेगी? मुझसे रिकवर करेगी। अगर बैंक मुझे टाइमिंग दे यार 5 बजे तक अगर किया ना तूने तो ही मैं एक्सेप्ट करूंगा, अदरवाइज चार्जेस भरने पड़ेंगे, राइट। सो दैट इज द कमिटमेंट। बैंक क्या करेंगे? आपसे रिकवर करेंगे। अगर पहले पेमेंट करेंगे तो बैंक रिकवर नहीं करेंगे। नाउ एडवांसेस, व्हाट इट इज, व्हाट इज द मिनिमम एंड मैक्सिमम पीरियड फॉर विच कस्टमर कैन अवेल एडवांस from the bank. The minimum period for which an advance may be sanctioned start in 1 day, right? Maybe 1 day mein wo sanction ho jata hai advances, but for that they require some kind of balance in your saving account, current account. The maximum period for which an advance can be sanctioned depend upon, amount pe depend hota hai kitne amount ka chahiye. Agar lakh rupaye wagare ka hai to bank pehle study karengi, approval lengi, आपके स्टेटमेंट को देखेगी, उसके बाद वो अप्रूव करेंगी। सो द डेप्ट सर्विस कैपेसिटी ऑफ द बोरोवर रिकॉन फ्रॉम द कैश फ्लो फ्रॉम द बिजनेस ऑपरेशंस एंड द पर्पस ऑफ द एडवांसेस, राइट। सो एडवांस का पर्पस फुलफिल होना चाहिए एंड बिजनेस ऑपरेशंस कंटिन्यू होना चाहिए। नेक्स्ट, नाउ साइकिल ऑफ ऑपरेटिव अकाउंट। व्हाट इज द साइकिल ऑफ ऑपरेटिव अकाउंट? इट इज ओरिजिनेशन, सर्विस एंड क्लोजर, राइट। साइकिल क्या है? पहले ओरिजिनल अकाउंट ओपन करो, देन सर्विस प्रोवाइड करो, और देन क्लोजर्स, है ना। अकाउंट को क्लोजिंग करना है, बहुत सारे लोग बोलते नहीं अकाउंट क्लोज करना है। Now this is the operative account origination, that is applications, scrutiny and verification, accounting, account opening and maintenance and communication. So application, what it is, applicant should submit account opening form, address proof, identity proof, self check or cash for minimum balance. Now scrutiny,
कंपनी एंड वेरिफिकेशन में वेरीफाई एंड चेक वैलिडिटी ऑफ डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइडेड, है ना। जब आपने सारे डॉक्यूमेंट्स दे दिए तो फिर आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करने के लिए टाइम लगता है। देन अकाउंट ओपनिंग एंड मेंटेनेंस, सो अकाउंट ओपन, चेक बुक, प्रिंटिंग, मैपिंग ऑफ सिग्नेचर्स, तब चेक बुक प्रिंटिंग होता है आपके नाम से और आपके सिग्नेचर्स काउंट किए जाते हैं, उसे सेव किया जाता है, ऑन दैट बेसिस पे वो प्रोसेस होता है। कम्युनिकेशन, सो वेलकम बैक विथ डेबिट कार्ड, चेक बुक, डिटेल्स ऑफ अकाउंट सेंड टू कस्टमर, सारी किट जो होती है ना आपको मिलती है ना बैंक की किट, उसमें सब कुछ होता है, उसका उसका बैंक का ब्रोशर होता है, आपका डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड जो भी है वो होता है, आपका बैंक पासबुक होता है और आपका चेक बुक होता है, ऐसे होल किट वो आपको प्रोवाइड करते हैं आफ्टर ओपनिंग अकाउंट। नाउ सर्विसिंग ऑपरेटिव अकाउंट, व्हाट इट इज, ट्रांजैक्शंस, डिपॉजिट, विड्रॉवल, ट्रांसफर, स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस, बिल पेमेंट्स, इशू ऑफ चेक बुक, अकाउंट स्टेटमेंट, एडिशन, चेंजेस टू अकाउंट होल्डर, एडिशन, चेंजेस टू ग्रुप। सो फ्रीक्वेंट विड्रॉवल्स, फी एंड चार्जेस में फ्रीक्वेंट विड्रॉवल्स, बार बार अगर निकालते हो, इशू ऑफ चेक बुक, अकाउंट स्टेटमेंट, डुप्लीकेट रिकॉर्ड, रिटर्न चेक, कैंसिलेशन ऑफ ड्राफ्ट, अकाउंट क्लोजर, ठीक है। तो बैंक इस पे आपको फी चार्ज करेगी, है ना। मतलब अगर आप ज्यादा पैसे निकालते हो, इशू ऑफ चेक, राइट, डुप्लीकेट रिकॉर्ड रखते हो, रिटर्न चेक कर आ जाता है आपका, कैंसलेशन होते हैं ड्राफ्ट आपके, या फिर अकाउंट क्लोजर होता है, तो उस टाइम पे बैंक आपके अकाउंट आपको फी चार्ज करती है। नाउ इंटरेस्ट, सो बैलेंस ओवर ड्रॉज, है ना। इंटरेस्ट में क्या है, बैलेंस अगर ओवर ड्रॉज गया मतलब ज्यादा, तो आपको इंटरेस्ट पे करेंगी। रिपोर्टिंग, व्हाट इट इज, पीरियोडिक अकाउंट स्टेटमेंट एंड रेगुलेटरी रिपोर्टिंग, आपको पीरियोडिक मंथली या ईयरली आपको अकाउंट स्टेटमेंट वो देंगे, रिपोर्ट करेंगे आपके स्टेटमेंट की, मेल पे भेजेंगे। देन कस्टमर रिलेशंस, ट्रांजैक्शंस, प्रोफाइल स्टेटमेंट, है ना। सो ऑलवेज दे मेंटेन द रिलेशन विद कस्टमर्स रिगार्डिंग ट्रांजैक्शंस, मतलब जैसे जैसे ट्रांजैक्शंस हम देंगे बैंक हमें वैसे वैसे सपोर्ट करेगी, फैसिलिटी प्रोवाइड करेगी। देन व्हाट इज द बैंकिंग रोल इन क्लोजर प्रोसेस ऑफ ऑपरेटिव अकाउंट, रिक्वेस्ट, कस्टमर रिक्वेस्ट टू क्लोजर, अप्लीकेशन देना होता है रिक्वेस्ट के लिए। देन बैंक डिसीजन टू क्लोज, बैंक डिसाइड करेगी क्लोज है कि नहीं, उसके ड्यूज है क्या, सब चेक करेगी, ट्रांसफर टू नॉन ऑपरेटिव अकाउंट, देन नॉन ऑपरेटिव अकाउंट को ट्रांसफर करेंगे। प्रोसेसिंग में क्या है, स्ट्राइकिंग बैलेंस, चेक करेंगे आपका बैलेंस कितना है, स्टेटस ऑन स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन, अनक्लियर चेक्स इनवर्ड एंड अनक्लियर चेक्स आउटवर्ड, कितने चेक क्लियर हुए कितने नहीं हुए वो आपको बैंक में सबमिट करना होगा। देन एडमिनिस्ट्रेशन में करेक्शन ऑफ अनयूज चेक्स, जो आपने अनयूज किए हैं चेक वो आपको वापस करने पड़ेंगे। कैंसलेशन ऑफ ऑथराइजेशन, ATM, फोन, ऑनलाइन, है ना, वो सब आपके डिलीट करेंगे, जो भी ऑथराइजेशन है, जो भी आपको राइट्स दिए हैं बैंक ने वो सारे कैंसल करेंगे, उस फोन से रिलेटेड या उस अकाउंट से रिलेटेड। एंड क्लोजर में क्लोजिंग अकाउंट्स एंड रीपेमेंट ऑफ बैलेंस, अकाउंट क्लोज होने के बाद आपको आपका बैलेंस वो वापस कर देंगे, जितने भी अकाउंट में पैसे हैं आपके वो आपको रिफंड कर देंगे। नाउ नॉन ऑपरेटिंग अकाउंट, नॉन ऑपरेटिंग अकाउंट्स में आते हैं डिपॉजिट्स एंड लोन्स। सो डिपॉजिट सर्विस, what it is, they can be broadly classified as a fixed deposit and recurring deposits, right? So what is fixed deposit? So the products or features offered by banks under these categories varies from bank to bank. Yes, bank to bank all things varies. Then mentioned below are a few of such products offered by bank. Whatever the bank offered you, the product, it's mentioned. Recurring monthly, wait a minute. Recurring or monthly deposits, RD जिसे हम बोलते हैं, है ना। So every month the customer pays the installment
which is fixed in the beginning. For pre-closure, a penalty of 1% or 2% is charged. राइट अगर आपने हर मंथ उसे पे नहीं किया ऑन टाइम पे तो आपका उस पे 1% या 2% पेनल्टी चार्ज करती है बैंक. साइकल ऑफ नॉन ऑपरेटिंग अकाउंट, ऑर्गेनाइजेशन, सर्विसिंग एंड क्लोजर. राइट सो ऑर्गेनाइजिंग, सर्विसिंग एंड क्लोजर मींस व्हाट? सो नॉन ऑपरेटिंग अकाउंट ऑर्गेनाइजेशन, हियर मेंशन दैट रिक्वेस्ट फॉर्म, proof of identity, checks or cash for, then account to be deposited, PAN details or form 16 for beyond deposit of rupees 50,000. How much? 50,000. So applications provide the following. You have to submit those applications, then they will provide deposits. Now scrutiny and verification validity of documents, same. Opening of deposit or what? Deposits open details of maturity maintained on system. Abhi digitization ho gaya to whole things maintain system and systematically. So if existing customer and holds accounts, so map to customer saving account and communication certificate of deposit dispatch stating maturity date, rate of interest and amount to be earned end of the tenure. Last mein aap us amount ko earn kar sakte ho after the end of tenure, khatam hone ke baad. Jaise fixed deposit hai to uska aapne 2 saal ke liye rakh diya ya 1 saal ke liye rakh diya hai na, to use aap agar जैसे भी आपको लगता है वैसे आप उसे क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो. नाउ नॉन ऑपरेटिंग अकाउंट सर्विसिंग, सो ट्रांजैक्शंस में क्या है, कलेक्टेड मंथली डिपॉजिट फॉर रिकरिंग डिपॉजिट्स, मूवमेंट फॉर फंड्स टू सेविंग अकाउंट्स फॉर रिजर्व स्वीप, विथड्रॉल ऑफ फ्रंट फंड्स फ्रॉम इश्यू ऑफ डुप्लीकेट डिपॉजिट रिसीट्स, फी एंड चार्जेस, सो लॉस इन इंटरेस्ट, अगर लॉस हो गया इंटरेस्ट नहीं मिला तो लॉस ऑफ इंटरेस्ट एंड नॉमिनल चार्जेस, मीन्स लॉस ऑफ इंटरेस्ट कहाँ मिलेगा, मूवमेंट फॉर फंड्स टू सेविंग अकाउंट फॉर रिजर्व स्वीप, है ना. अगर आपने आरडी का अकाउंट, आरडी का पैसा सेविंग अकाउंट में डाला तो आपको इंटरेस्ट लॉस मिलेगा, या फिर आपने मतलब उसको रिकरिंग है तो उसे आप रिन्यू करिए, उनका कहना है, क्योंकि अगर सेविंग में आ जाता है तो पैसा कम मिलता है ना, सेविंग का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है. नाउ विड्रॉ ऑफ फंड्स फ्रॉम, अगर आपने विड्रॉ किया तो आपको इंटरेस्ट नहीं मिलेगा. इश्यू ऑफ डुप्लीकेट डिपॉजिट रिसीट, अगर आपको डुप्लीकेट चाहिए तो आपको नॉमिनल चार्जेस पे करने पड़ेंगे. इंटरेस्ट, क्वार्टरली इंटरेस्ट अक्यूर्ड टू अकाउंट फॉर रिकरिंग डिपॉजिट, है ना, जिसे आरडी बोलते हैं. So for fixed deposit, quarterly, semi annually and or only annually. मतलब आप quarterly निकाल सकते हो, half yearly निकाल सकते हो और annually निकाल सकते हो. ऐसे deposits आप 180 days, right? ऐसे है. अगर आप bank में जाओगे तो उनका chart ही लगा हुआ रहता है कि आपको कितने दिन के लिए, कितने महीने के लिए deposit करना है. Now reporting में monthly statement with interest calculations, right? जो भी statements है उसका कैलकुलेशंस आपको करके देना है. फिर बैंक आपको सेट करती है तो आपको उसको करना है, करके देखना है. हम लोग चेक करते हैं ना अकाउंट्स. नाउ नॉन ऑपरेटिव अकाउंट्स क्लोजर, सो रिक्वेस्ट में ऑन मैच्योरिटी के टाइम पे आप रिक्वेस्ट कर सकते हो प्री क्लोजर और रिन्यू. आजकल बैंक व्हाट दे डिड, they just fill up a form and on that time they you need to mention your nominee name. So if happened something, so your account automatically deposited in your saving account. So I don't know which account you have to mention in your form. So on the maturity time, you just mention your account number and that day your
amount if matured, your policy, your recurring deposit or any amount if matured, automatically deposited in your account. Processing what it is. So if no information received from customer, the deposit gets renewal or another same tenure. Bahut bar customer se information nahi milti ki renew karna hai, to wo automatic renew ho jata tha. Recover penalty fee for recurring deposit, hai na, recurring penalty lagti thi deposit pe, fee pay karna padta tha. Change maturity date on system. System mein nahi to system mein jaake sirf maturity date change kar do to aapka ऑटोमेटिक क्या हो जाता था वो रिन्यूअल. सो पेमेंट द प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट ऑन ड्यूरिंग द टेन्योर, है ना, जो भी प्रिंसिपल है उस पे इंटरेस्ट मिलेगा. देन प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट फॉर द पीरियड व्हेन द फंड्स वेयर हेल्ड पे इंटरेस्ट और इन्वेस्ट एज इन्वेस्टमेंट एज डिजायर्ड बाय कस्टमर. सो डिपेंड्स ऑन कस्टमर डिजायर. इफ कस्टमर रिक्वायर्ड amount on maturity time, you will get it. If you not inform bank, क्योंकि bank जब तक आप inform नहीं करोगे नहीं करेंगे. आपने अगर inform किया bank को renew करना है करेंगी, अगर आपने नहीं किया तो पड़े रहेगा पैसा वैसे ही. bank हाथ नहीं लगाएगी जब तक instructions आपकी तरफ से नहीं मिलती. मतलब इतनी secured है bank. Closure certificate of deposit recovered. Sorry, certificate of deposit recovered. Then deposit closed by issuing demand draft. Demand draft मिलने के बाद आपको certificate भी मिलता है. Certificate of deposit recovered and deposit closed issuing demand draft, right? अगर आप एक बार आपने ये दे दिया तो बैंक को आपको आपका डिपॉजिट सबमिट करना होता है, जो भी सर्टिफिकेट दिया है, और फिर आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाता है. लोन्स एंड एडवांसेस. तो लोन्स एंड एडवांसेस में कितने लोन्स है? होम लोन, ऑटो लोन, टू व्हीलर लोन, कार लोन, एजुकेशन लोन, पर्सनल लोन, कंज्यूमर लोन, लोन अगेंस्ट सिक्योरिटी, डिपॉजिट्स एंड शेयर्स, राइट. अगर आपके पास होम है तो होम पे लोन मिलेगा, ऑटो है तो ऑटो पे, गाड़ी है तो गाड़ी पे, कार है तो कार पे, एजुकेशन लोन चाहिए, एजुकेशन लोन चाहिए तो आपको एजुकेशन लोन मिलेगा, पर्सनल लोन भी मिलेगा, कंज्यूमर लोन मिलेगा, एंड लोन अगेंस्ट सिक्योरिटी अगर चाहिए तो वो भी बैंक आपको प्रोवाइड करती है. हाउसिंग लोन. सो हाउसिंग लोन्स आर रेफर टू द लोन्स प्रोवाइडेड बाय द बैंक फॉर द फॉलोइंग पर्पस: फॉर कंस्ट्रक्शन और परचेस ऑफ फ्लैट हाउस, रिपेयर रिनोवेशन ऑफ एग्जिस्टिंग हाउस फ्लैट एक्सेट्रा. परचेस ऑफ फ्लैट हाउस रिसोल्ड और परचेस ऑफ फ्लैट, है ना, मतलब आपकी प्रॉपर्टी है तो आपको लोन देगी बैंक, नो इशू. नाउ होम लोन. द क्राइटेरिया फॉर प्रोवाइडिंग हाउसिंग लोन्स डिफर्स फ्रॉम बैंक टू बैंक एंड द एलिजिबिलिटी इज मेनली फॉर इंडिविजुअल सैलरीड क्लास बिजनेसमैन प्रोफेशनल्स विद मिनिमम पीरियड ऑफ सर्विसेज, राइट. सो एज जो रहेगा आपको 55 ईयर्स रहेगा इसमें. Now housing loan sanction पे क्या है, तो amount will be calculated based on the value of property the customer is going to buy and also based on the earning of the customer. So the loan amount would be 36 times gross salary or 60 times net salary of the customer. मतलब ये rules है, whichever is higher, so spouse income also considered. अगर आप बहुत बार joint account अपन open कर तरफ से नहीं आ रहा है तो आपके स्पाउस का है, आपके इसका है, तो उसे भी कंसीडर किया जाता है. और मार्जिन कितना है उस पे? 15% ऑन टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट, राइट. सो कॉस्ट ऑफ लैंड प्लस कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन अवेलेबल है 30% फॉर रिपेयर्स. तो बैंक जो है वो चार्ज करती है, बिकॉज हाउसिंग लोन के रूल्स जो है वो अलग होते हैं. और अगर आपने EMI भी पे नहीं किया तो उसमें भी वो पेनल्टी चार्ज करना चालू कर देती है. जितने दिन तक आप लेट पे करोगे उतनी पेनल्टी आपको पे करनी होती है. मतलब स्पेशली हाउसिंग लोन्स में सैंक्शन करते हो, उनकी प्रोसेसिंग फीस होती है, उनके कुछ चार्जेस होते हैं. लेकिन अगर आपने जॉइंटली अकाउंट ओपन किया है तो
जॉइंटली भी आपको वो सैंक्शन, जैसे आपका इनकम इतना नहीं है और आपके स्पाउस का है, तो दोनों का मिला के अगर उतना होता है सो दे विल अलाउ यू. हाउसिंग लोन का इंटरेस्ट रेट जो है, देयर आर टू ऑप्शंस, फिक्स रेट और फ्लोटिंग रेट. द रेट आल्सो वेरीज विद द टेन्योर सिलेक्टेड बाय कस्टमर एंड देयर इज मैक्सिमम ऑफ 20 इयर्स टेन्योर ऑफर बाय बैंक. कितना? 20 इयर्स का टेन्योर है. एंड हाउसिंग लोन रिपेमेंट व्हाट इट इज, सो रिपेमेंट पीरियड जो है फॉर परचेस और कंस्ट्रक्शन 20 इयर्स का देते हैं, फॉर रिपेयर और रिनोवेशन अगर करना है तो 10 ईयर का देते हैं. सो प्रोसेसिंग फीस जो है उसकी 0.5% टू 1% फ्रॉम बैंक टू बैंक एंड सिक्योरिटी पे मॉर्गेज ऑफ हाउस टू बी परचेस. ये उसके रेट ऑफ चार्जेस है बैंक के, स्पेशली होम लोन रिपेमेंट पे. ये रेट मतलब 20 साल के लिए, अगर आपको घर चाहिए फ्लैट चाहिए तो आपको 20 साल के लिए मिलेगा, और अगर आपने रिपेयरिंग के लिए रिनोवेशन के लिए मंगाया तो आपको 10 इयर्स के लिए मंगाया लेंगे. जो भी आपको ईएमआई पे करना है बैंक में वो 10 इयर्स तक पे करना है, और उनका जो प्रोसेसिंग फी है वो या तो 0.5% होगा या फिर 1% होगा. वो बैंक के हिसाब से आप कौन से बैंक से लोन ले रहे हो उस पर डिपेंड करता है. एंड मॉर्गेज ऑफ हाउस टू बी परचेस, मतलब बैंक के पास भले ही आपने उनसे लिया है बैंक से, लेकिन बैंक अभी वो बैंक के आपके नाम पे ही है, बट बैंक के पास है, राइट, एज ए डॉक्यूमेंट्री. ठीक है, तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, कल हम आगे देखेंगे साइकिल ऑफ हाउसिंग लोन का क्या है. तो किसी को कुछ पूछना है, समझ में आया, आप अपना स्टडी स्टार्ट कर दीजिए, राइट. तो सी यू टुमारो मॉर्निंग, कल अपना मॉर्निंग में ही होगा. फाइनेंशियल लॉस का लेक्चर खत्म हो चुका है, सो टुमारो ये जो करंट फाइनेंस का लेक्चर है, करंट ट्रेंड्स एंड फाइनेंस का, हम कल मॉर्निंग में लेंगे. ठीक है, 8 बजे. दैट इज इनफ फॉर ऑल ऑफ यू. यस, आई एम ऑडिएबल. ओके देन, सी यू, बाय बाय. अभी आनंद सर का लेक्चर है आपका, ठीक है, उसे अटेंड करिए. यस, एम ऑडिबल ना? यस मैम. ओके देन, सी यू टुमारो मॉर्निंग.